इसीलिए कहा जाता है कि ठीक से छींक ना आना आपकी मौत का कारण बन सकता है। छींकते समय उसकी रीढ़ की एक डिस्क फट गई और जब वह धंस गई तो उसकी दोनों हड्डियों के बीच एक नस फंस गई। अचानक वह हिल डुल नहीं पा रही और 3 अलग अलग ऑपरेशनों के बावजूद उसे अत्यधिक पीड़ा सहनी पड़ी और अगले 2 वर्षों तक वह बिस्तर पर पड़ी रही। वह इतनी दर्द निवारक दवाइयां खा रही थी कि उसे हेलुसिनेशन हो जाता था, लेकिन अंततः डॉक्टरों ने उसकी पीठ के चारों ओर एक प्लास्टिक का पिंजरा डाला। दबी हुई नस पर दबाव से राहत मिले इनके बैड। अगले सप्ताह से वह पूरी तरह सामान्य हो गई और छींकने से बचने की कोशिश करने लगी। अगर आपने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो आपके साथ भी ऐसा ही होगा।